ये नेता ड्राइवर के साथ बहुत अत्याचार करता है। कभी ड्राइवर को टपली मारता है तो कभी नीचे गिराकर पीट देता है। एक दिन ड्राइवर सामने से बहुत स्पीड से गाड़ी आते हुए देखता है तो नेता को खींचकर धक्का दे देता है तो नेता पत्ता जाता है और कीलों से बाल बाल बच जाता है। ड्राइवर नेता को गाड़ी से बचा लेता है और उसकी ओर जाने लगता है तो उसके पैर के नीचे चिकनी मिट्टी का टुकड़ा आ जाता है तो ड्राइवर फिसलकर नेता को टकरा जाता है और नेता का काम तमाम कर देता है। तो ड्राइवर बेचारे नेता को कीलों पर पड़ा देखता है तो उसे कीलों से बाहर निकालता है तो उसकी बॉडी में छेद ही छेद हो जाता है। वो फूट फूट के रोने लगता है तो ड्राइवर उसे डॉक्टर को दिखाने ले जाता है। वहां जाके 5,000 में नेता की दोनों किडनियां बेच देता है। तो नेता बाहर निकल कर देखता है तो ड्राइवर वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर रहा होता है।